स्वागत है दोस्तों आपका अपना YouTube चैनल ईगल आयुर्वेद पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं श्वासम रूथम सिरप के बारे में। तो दोस्तों आप बने रहे वीडियो पर, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। आपको इस सिरप के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों श्वासन पथ में बलगम को साफ करने के लिए, शरीर के तंत्र का समर्थन करने के लिए श्वासम रूथम सिरप का उपयोग दवा के रूप में करना बहुत ही लाभदायक रहता है। यह सिरप छाती में बलगम की जमाव को खत्म करने में बहुत ही लाभकारी है और ब्रोंकाइटिस, साइनसाइटिस, सांस लेने में तकलीफ और श्वास से अन्य प्रकार के प्रॉब्लम को सुधारने के लिए यह सिरप आपके लिए बहुत ही लाभकारी है। यह सिरप बलगम को तोड़कर काम करता है ताकि बलगम को खासकर बाहर निकालना आसान हो जाता है। दोस्तों श्वासम रूथम सिरप को आप दिन में 2 से 4 बार ले सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों इस सिरप के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी है, जैसे सिर में दर्द होना, मतली, पसीना आना, चक्कर आना, उल्टी, पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द हो तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर परामर्श लें। दोस्तों श्वासम रूथम सिरप श्वास के मरीजों के लिए बेहतर ऑप्शन है। श्वास के मरीज के लिए यह सिरप बहुत ही लाभकारी है। दोस्तों वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें।